हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल लाइफ ऑफ साउथ सेलिब्रिटी। दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ के सुपरस्टार राहुल देव के बारे में। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं उनसे जुड़ी कुछ दिलचस्प बातों को, तो बने रहें आज की हमारे इस वीडियो में अंत तक। राहुल देव एक भारतीय अभिनेता और पूर्व मॉडल है जो हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा की फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने 1997 में 10 से एक छोटी भूमिका के साथ शुरुआत की और तब से 120 से अधिक फिल्मों और टेलीविजन शोज में काम किया है। राहुल देव का जन्म 27 सितंबर 1968 को साकेत, नई दिल्ली में हुआ था और उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा भी वहीं से ही कंप्लीट की। चलिए दोस्तों, हम जानते हैं अभिनेता के परिवार के बारे में। उनके परिवार में उनके माता पिता, उनके भाई बहन, उनकी पत्नी और उनके बच्चे रहते हैं। उनके पिता का नाम हरि देव कौशल है, जो कि दिल्ली के पूर्व पुलिस आयुक्त थे। अप्रैल 2019 में मृत्यु हो गई उनके पिता की। और उनकी माता अनूप कौशल हैं, जो कि एक शिक्षक हैं। उनका भाई मुकुल देव है, जो कि अभिनेता है। और वहीं उनकी पत्नी का नाम स्वर्गीय रीना अरुण है। और वहीं उनका एक बेटा है जिसका नाम सिद्धार्थ है। उन्होंने अपनी पहली फिल्म बॉलीवुड में डेब्यू की, जिसका नाम शो था, और उन्होंने 1997 में उसमें काम किया। दोस्तों, राहुल देव को अपने दमदार किरदारों के लिए कई पुरस्कारों के साथ भी नामांकित किया गया है, जिनमें शामिल है अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी के पुरस्कार, लोकप्रिय पुरस्कार, बॉलीवुड पुरस्कार, फिल्म फेयर पुरस्कार, भारतीय फिल्म और टेलीविजन पुरस्कार। दोस्तों, अभिनेता दिल्ली के पॉश इलाके में रहते हैं, जैसे कि आप उनके घर का वीडियो देखकर उनके घर की कीमत का अंदाजा लगा सकते हैं। बॉलीवुड और साउथ की फिल्मों के मशहूर विलन राहुल देव एक लग्जरियस लाइफ जीते हैं। राहुल देव के पास BMW G5 सीरीज कार है। ये कार बेहद ही शानदार है और इसे चलाने का मजा काफी अलग है। राहुल देव की अनुमानित कुल नेटवर्थ 65 करोड़ रुपए है, जो कि 9 मिलियन डॉलर है। और वहीं उनकी आय का मुख्य स्रोत ब्रांड की एडवर्टाइजमेंट और फिल्मों में अभिनय करना है। वेल दोस्तों, आपको अभिनेता के बारे में जानकर कैसा लगा है, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही उनकी पत्नी के लिए और उनके पिता के लिए RIP लिखना ना भूलें।